कोई भी इसमें बटन, ये एसी भी, विंडो एसी की पीसीबी है और इसमें कोई जो बटन है वो काम नहीं कर रहा है, ठीक है ना। और टेम्परेचर जो है इसका ये 30 डिग्री दिखा रहा है। इसमें जो है क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम इसमें है, अभी हम आपको दिखाते हैं। इसमें जो है ये स्विच खराब है। ये जो स्विच हैं ये सारे ख़राब हो चुके हैं। इसी वजह से जो है ये पीसीबी काम नहीं कर रही। ये कितने के मिले फोन लगा के? बता दो कितने के, बजाओ फिर।
नेक्स्ट वीडियो जो है अब हम इसको बनाएंगे, स्विच लगा के आपको दिखाएंगे। अभी हमने ये सारे स्विच डिस्कनेक्ट कर लिए हैं। अभी हमारे पास जो है स्विच 4 टांग के हैं और इसमें जो है ये है 2 टांग के लगे हुए हैं। ये जो है ये 2 टांग वाले हैं और ये हैं 4 टांग के जो हमारे पास हैं। तो हमें ये 2 टांग के वाले स्विच लेके आने हैं और तब हम इसको रिपेयर करेंगे। तो अगली वीडियो के लिए आप रेडी रहिएगा, इसको हम पूरी रिपेयर करके दिखाएंगे। और वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।